जिसे सरकार की मंजिल कहिए, वो मदीना के शरीयत का जिसे दिल कहिए, वो मदीना जहां सिद्दीक ने अज़मत पाई, वो मदीना जहां फारूक ने इज्जत पाई, वो मदीना जहां हैदर ने इमामत पाई, वो मदीना जहां उस्मान ने सखावत पाई, फातिमा और अली का जिसे गुलशन कहिए, वो मदीना जिसे हसनैन का